میں پاسٹر فواد اور دوسرے ہارٹ چرچ کو اپنے تمام سائنین کو مسیح یسوع میں سلام پیش کرتا ہوں. خدا ہم کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت دن کے لیے, اس خوبصورت پل کے لیے جو اس نے ہمیں زندوں کی زمین پر قائم رکھا, تاکہ ایک دفعہ پھر ہم وہاں مل کر خدا ان کے کلام اور اس کی پہچان میں ایک قدم اور آگے بڑھیں. آمین. عزیز, جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم نے مکاشفہ کی کتاب پر ایک تعلیمی سلسلہ شروع کر رکھا ہے, اور اپنے پچھلے لیکچر میں ہم نے پرگمن کی کلیسیا کو لکھے گئے خط, اور اس خط میں درج چند ایک باتوں کو مد نظر رکھا. چنانچہ آج بھی ہم اپنے سلسلہ کلام کو جاری کریں گے اور تھیوتیرا کی کلیسیا کو لکھے گئے خط, اور اس خط میں درج چند ایک باتوں کو مد نظر رکھیں گے اور ان پر غور کریں گے. ہم مکاشفہ کی کتاب اس کا دوسرا باب اور 18 آیت سے پڑھیں گے. خدا ان کے کلام میں لکھا ہے, اور تھیوتیرا کی کلیسیا کے فرشتہ کو یہ لکھ کہ خدا کا بیٹا جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند اور پاؤں خالص پیتل کی مانند ہے, یہ فرماتا ہے. تھیوتیرا کی کلیسیا جو کہ پرگمن کی کلیسیا سے کچھ 40 میل کے فاصلے پر جنوب مشرق کی طرف واقع تھا, اگرچہ یہ شہر باقی شہروں کی طرح اتنی شہرت کا حامل نہیں تھا, لیکن تجارت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس شہر میں رنگ سازی کی صنعت کافی مشہور تھی. مطلب مختلف ملکوں سے اور شہروں سے کپڑا اور دیگر اشیاء رنگنے کے لیے اس شہر میں بھیجا جاتا, اور خصوصاً جامنی رنگ پرپل کلر کا بزنس کیا جاتا تھا. ہم یہ تو حقیقت نہیں جانتے کہ کس وقت اس شہر میں کلیسیا کی بنیاد رکھی گئی, ہاں مگر خدا کے کلام میں اس بات کی شہادت ضرور ملتی ہے کہ پاؤلس رسول نے جب اپنا مشنری سفر یورپ میں شروع کیا تو جب وہ فلپی کے شہر میں آیا جس کا ذکر ہمیں اعمال کی کتاب 16 باب میں ملتی ہے, تو وہاں پر اس کی ملاقات لیڈیا نامی ایک خاتون سے ہوتی ہے جو کہ فلپی شہر کی رہنے والی تو نہیں تھی, ہاں لیکن اس شہر میں کاروبار کی غرض سے آئی ہوئی تھی. اور پاؤلس رسول سے ملاقات کے بعد وہ عورت مسیح یسوع پر ایمان لے آئی. چونکہ اس عورت کی نیشنلٹی تھیوتیرا شہر کی تھی, تو جب وہ واپس لوٹی تو یہ ممکن ہے کہ اس خاتون کے سبب سے اس شہر کے اندر کلیسیا کی بنیاد ڈلی. اس نے اپنے شہر میں مسیح یسوع کے نام کی گواہی دی, اور اب ہمیں تھیوتیرا شہر میں ایک چھوٹی سی کلیسیا دیکھنے کو ملتی ہے. ہر ایک چرچ کو جب خط لکھا گیا تو ہر خط کا ایک تعارف ہے, اور ہر ایک تعارف اس کلیسیا کے حالات کے اہم موافق ہے. ہم جب 18 آیت میں تھیوتیرا کی کلیسیا کو لکھے گئے اس خط اور اس خط کے تعارف میں غور کرتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے خدا کا بیٹا جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند اور پاؤں خالص پیتل کی مانند ہیں. 18 آیت کے اندر دو باتیں ہیں جو قابل غور ہیں. سب سے پہلی بات تو ٹائٹل خدا کا بیٹا. اس سے پہلے پہلے باب کے اندر خدا و یسوع مسیح کے لیے جو ٹائٹل استعمال ہوا ابن آدم کا استعمال ہوا, لیکن یہاں دوسرے باب کی 18 آیت کے اندر خدا و یسوع مسیح تو اس خط کے تعارف میں اپنا ٹائٹل ابن خدا دے رہے ہیں. کیونکہ تھیوتیرا کی کلیسیا جو اگرچہ خدا سے محبت رکھتی, خداوند پر ایمان رکھتی تھی, لیکن خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہنے سے منحرف ہوتی جا رہی تھی. اس لیے بڑا ضروری تھا کہ اس کلیسیا کو یہ یاد دلایا جائے کہ تمہیں یہ خط بھیجنے والا, یہ پیغام بھیجنے والا کوئی ایلڈر نہیں ہے, کوئی پاسبان نہیں ہے, کوئی بشپ نہیں ہے, کوئی ڈیکن نہیں ہے, یا اور کوئی سیاسی رہنما نہیں ہے, بلکہ تمہیں یہ پیغام بھیجنے والی ذات خدا تعالی کا بیٹا مسیح یسوع ہے. اور دوسری بات یہاں پر لکھی ہوئی, اور اس کے پاؤں خالص پیتل کی مانند ہے. بائبل کے اندر پیتل جو ہے وہ خدا کی ججمنٹ کی طرف اشارہ, کیونکہ جب ہم خروج کی کتاب 27 میں بات کا مطالعہ کرتے تو قربان گاہ سے متعلقہ جتنی چیزیں تھیں ان سب کے اوپر پیتل کو مانا جاتا تھا, پیتل کو چڑھایا جاتا تھا قربان گاہ کے اوپر جب قربانی گزاری جاتی تھی اور آگ جلائی جاتی تھی, تو اس آگ کی شدت میں وہ بندہ وہ قربانی تو جل کے ختم ہو جاتی, لیکن پیتل اس آگ کی شدت کو برداشت کرتا تھا. ویسے ہی کلوری کے پہاڑ پر صلیب قربان گاہ کی ایک تصویر ہے, اور اس صلیب کے اوپر خداوند کا بے عیب برہ مسیح یسوع ناصری ہمارے گناہوں کو لے کر چڑھ گیا. جس طرح سے پیتل
قربان گاہ پہ آگ کی شدت اور اس کی تپش کو برداشت کرتا تھا ویسے ہی صلیب کے اوپر مسیح یسوع نے آسمانی باپ کی اس ججمنٹ کی شدت کو برداشت کیا۔ تو مطلب پیتل جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی صلیب اور کفارے کی ایک تصویر ہے۔ اور اگلی بات پاؤں جو ہے یہ بنیاد کی علامت ہے، بیس، فاؤنڈیشن۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ خداوند یسوع مسیح جس کے پاؤں خالص پیتل کے ہیں، مطلب خداوند یسوع مسیح اگر کلیسیا میں کھڑے ہیں تو وہ کفارے کی بنیاد پر کھڑے ہیں۔ ہم جب 19ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو 19ویں آیت کے اندر خداوند یسوع مسیح اس کلیسیا کی تعریف کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اگرچہ اس کلیسیا میں بہت ساری برائیاں تھیں، بہت سارے پرابلمز تھے، لیکن جو خوبیاں اس کلیسیا میں تھیں خداوند نے یہ لازم جانا کہ ان باتوں کو سامنے رکھ کے ان کو اپریشیٹ کیا جائے، ان کو سراہا جائے۔ 19ویں آیت ہم دیکھتے ہیں، میں تیرے کاموں اور محبت اور ایمان اور خدمت اور صبر کو تو جانتا ہوں، کل ملا کے پانچ چیزیں ہیں جن کو خداوند یسوع مسیح یہاں پر سامنے رکھ رہے اور ان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلی بات، میں تیرے کاموں کو، تیرے کام۔ دوسری بات محبت، تیسری بات ایمان، چوتھی بات خدمت سروس، اور پانچویں بات صبر۔ یہ پانچ چیزیں تھیں جو تھیاتیرا کی کلیسیا میں قابل تعریف تھیں، اور خداوند یسوع مسیح یہاں پر ان پانچ باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس چرچ کے لوگوں کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، اس چرچ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ اجی تو ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے، کام، ورک۔ جب ہم افسس کی کلیسیا کو لکھے گئے پالوس رسول کے خط اور اس کے دوسرے باب پہ غور کرتے ہیں تو پالوس رسول یہاں لکھتا ہے کہ ہم اس کی کاریگری ہیں اور مسیح یسوع میں نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے ہیں۔ مطلب کہ خداوند یسوع مسیح اپنے لوگوں سے یہ توقع کرتا ہے کہ اس کے لوگ اس دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کے لوگوں کے سامنے اپنے نیک کاموں کے سبب سے ایک زندہ مثال کو قائم کریں۔ خداوند یسوع مسیح یہ کہتے ہیں کہ ایمانداروں کے کام، ایمانداروں کے نیک کام روشنی کی مانند ہیں۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کا پہاڑی باز متی پانچ باب میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہوا کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے کام کو دیکھ کر تمہارے باپ کو جو آسمان پر ہے تمجید کرے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ یہاں پر ہمیں کمپیریزن بھی ملتا ہے، یہاں پر لکھا ہے اور یہ بھی کہ تیرے پچھلے کام پہلے کاموں سے زیادہ ہیں۔ مطلب خداوند یسوع مسیح یہاں پر اپنے لوگوں کے کام کو دیکھ کر ان کا کمپیریزن بھی کرتے ہیں، ان کا موازنہ بھی کیا جا رہا ہے، اور موازنہ کرنا بڑا ضروری ہے تاکہ یہ پتہ لگ سکے کہ کلیسیا کے پہلے کام اور اب کے کام میں فرق کیا ہے۔ آیا یہ کلیسیا روحانی ترقی کر رہی ہے یا تنزلی کا شکار ہو رہی ہے؟ اور دوسری چیز جس کی تعریف کی گئی وہ ہے محبت۔ اگر خداوند بندوں اور انسان سے محبت نہ کرتا تو وہ کبھی بھی اپنے رخت جگر کو قربان کرنے کے لیے تیار نہ ہوتا۔ یہ خداوند کی بے پناہ محبت ہے انسانوں کو لے کر کہ اس نے اپنا بیٹا بخش دیا، اور ہر وہ شخص جو مسیح یسوع پر ایمان لے آتا ہے وہ خدا کی محبت سے بھر جاتا ہے، اور اس وقت وہ صرف خدا سے نہیں بلکہ خداوند کے لوگوں سے بھی محبت کرتا ہے۔ اور محبت کا یہ بہاؤ جو صلیب سے بہتا اور ایمانداروں کے دل میں اترتا اور پھر ایمانداروں کے وسیلہ سے دنیا تک پہنچتا، لوگوں تک پہنچتا اور سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ تو اگر خداوند یسوع مسیح تھیاتیرا کی کلیسیا میں محبت کی تعریف کر رہے ہیں تو اس کا مطلب کہ یہ کلیسیا مسیح یسوع سے محبت کرتی تھی۔ تیسری بات ایمان، تھیاتیرا کی کلیسیا خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتی تھی، وہ ایمان میں قائم تھی، اور خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر اس کلیسیا کے ایمان کی تعریف کی ہے۔ ہم جب پطرس رسول کے خط اور اس کے پہلے باب کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر پطرس رسول ایمان کی بابت کچھ اس طرح سے لکھتا ہے کہ ایمان بھٹی میں تائے گئے فانی سونے سے بھی زیادہ بیش قیمت چیز ہے،
इसलिए उसकी हिफाजत करना बड़ा जरूरी है और इस कलीसिया का ईमान खुदा यीशु मसीह उसको पसंद करते, उनको तारीफ करते, उसकी तारीफ करते हुए नजर आते हैं। और चौथी बात है खिदमत, मतलब सर्विस। जब हम यहूदा की अंजील उसके 12 बाप में खुदा यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज देखते तो वहां पर लिखा हुआ है, अगर कोई मेरी खिदमत करे तो बाप उसकी इज्जत करेगा। मतलब खुदा यीशु मसीह के नजदीक दूसरों की खिदमत करना ये काबिले इज्जत बात है, ये काबिले एहतराम बात है। किसी की खिदमत करने से कोई घट नहीं जाता, कोई कम नहीं हो जाता, बल्कि खुदावंद के नजदीक तो ये ऐसा काम है जो कि निहायत ऑनरेबल है। हम जब मुकाशवा की किताब और उसके 22वें बाब में देखते हैं, खुदावंद कहते हैं कि हर एक काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। मतलब ये ऐसा काम है जिसका रिवॉर्ड इंसान इंसानों से तवक्को ना करे, बल्कि चर्च में रहते हुए, चर्च का हिस्सा होते हुए खुदावंद के लिए सर्व करना, इस काम के लिए अजर खुदा ताला की जात की तरफ से मिलेगा। इसलिए हर एक ईमानदार के ऊपर ये लाजिम है कि वो जो चर्च का हिस्सा है वो अपने आप को चर्च के किसी ना किसी काम के लिए सर्व जरूर करे, जिससे कलीसिया तरक्की पाए। और थियोथिरा की कलीसिया की जब खिदमत की तारीफ की जा रही है तो ये इस बात की अलामत है कि ये चर्च खुदावंद की खिदमत में सरगर्म था। और जब हम 5वें नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं तो वहां पर सबर की बात की गई है, पेशन। अजीजों याद रखिएगा कि खुदावंद यीशु मसीह को फॉलो करना, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारना, दैट इज नॉट इजी। अरे ये आसान रास्ता नहीं है और हर कोई इस रास्ते का इंतखाब नहीं करता, क्योंकि दरवाजा तंग है, रास्ता सुखड़ा हुआ है और जो कोई इस रास्ते का इंतखाब करेगा उसको आजमाइशों का सामना करना पड़ेगा और सब्र के साथ हर तरह की आजमाइश में से गुजरना पड़ेगा। खुदा का कलाम जब हम फिलिपियों का खत उसके पहले बाप पे गौर करते हैं, तो लिखा हुआ है क्योंकि मसीह की खातर तुम पर फजल हुआ कि ना फकत उस पर ईमान लाओ बल्कि उसकी खातर दुख भी सहो। फिर जब हम पहला पत्रस और उसके 4 बाब पे गौर करते हैं तो यह लिखा हुआ है कि अगर कोई मसीह होने के नाते दुख पाए तो शर्माए नहीं। रोमियो 5 बाब में बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई है, लिखा हुआ है कि मुसीबतों से सबर पैदा होता है। मतलब ईमानदार होते हुए हर वो जो खुदा यीशु मसीह के साथ साथ चलता है उसे मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ईमानदार के लिए जरूरी है कि वो सबर के साथ हर तरह की आजमाइश का सामना करे और आगे बढ़ता जाए। खुदा यीशु मसीह को इफिसस की कलीसिया और थियोथिरा की कलीसिया के सबर से अच्छी तरह आगाही थी, अच्छी तरह वाकफियत थी। इसलिए खुदावंद थियोथिरा की कलीसिया की यहां पर तारीफ करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि ये कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह के नाम की खातिर आजमाइशों की बर्दाश्त कर रही थी, सबर कर रही थी और खुदावंद ने इस चर्च की तारीफ की। ये चर्च काबिले तारीफ था अपने कामों को लेकर, मसीह से मोहब्बत को लेकर, ईमान को लेकर, चर्च की खिदमत को लेकर और आजमाइशों में सबर को लेकर। तो खुदावंद यीशु मसीह ने इन 5 बातों को सामने रखते हुए इस चर्च की तारीफ की। और हम जब आगे बढ़ते हैं 20वीं आयत की तरफ तो खुदावंद के कलाम में लिखा है, पर मुझे तुझसे ये शिकायत है कि तूने उस औरत एलिजिबल को रहने दिया है जो अपने आप को नबिया कहती है और मेरे बंदों को हरामकारी और बुतों की कुर्बानी खाने की तालीम देकर गुमराह करती है। 20वीं आयत के अंदर खुदावंद यीशु मसीह ने इस चर्च से शिकायत की। खुदावंद कह रहा मुझे तुझसे शिकायत है कि तूने उस औरत एलिजिबल को अपने चर्च में एक मुकाम, एक स्टेटस, एक रुतबा दे रखा जो कि गलत तालीम देती और मेरे लोगों को गुमराह करती है। एलिजिबल को लेके बाज लोगों का तो यह मानना है कि यह तशबीहाती यहां पर बात की गई है, लेकिन चंद एक ऐसे नुक्ते हैं जिनकी बुनियाद पर यह कहा जा सकता है कि यह तशबीहाती बात नहीं है। सबसे पहला नुक्ता तो यह कि यहां पर जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है उस औरत एलिजिबल को,
जब हम यूनानी बाइबल के अंदर इस लफ्ज को देखते हैं तो वहां पर जो अल्फाज इस्तेमाल हुए वहां पर लिखा हुआ है तेरी बीवी एजिबल। ये खत कलीसिया के पासवान को लिखा गया है। तो एजिबल नामी खातून उस चर्च पास्टर की उस पासवान की बीवी थी और यहां पर खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि तेरी बीवी एजिबल जो अपने आप को नबिया कहती है और खुदावंद के लोगों को गुमराही की तरफ और हरामकारी की तरफ रागब करती है, उनको गलत तालीम देती है। हम जब पहला सलातीन का मुतालिया करते तो वहां पर हमारी मुलाकात एजिबल नामी एक खातून से होती जो कि अखियो बादशाह की बीवी थी और वो खातून बड़ी रोबदार थी जिसने ना सिर्फ माशरती अमूर को ना सिर्फ सियासी अमूर को बल्कि मजहबी अमूर को भी अपने कंट्रोल में कर रखा था। 450 बाल के पुजारियों का खर्चा पानी वो अपने दस्तरखान से पूरा करती थी, मतलब वो पूरे तौर से हर एक मामले को अपने कंट्रोल में रखी हुई थी, अपने वक्त की वो कामिल मुख्तार थी, हर चीज पर उसका कंट्रोल था। क्या सियासी मामलात हो क्या मजहबी मामलात हो हर एक मामले के ऊपर उसने अपना तसल्लुत कायम कर रखा था। और यहां पर भी जो एजिबल खातून का जिक्र किया गया है ये अपने नाम और अपनी फितरत के हवाले से उसी एजिबल से मुताबकत रखती है जिसका जिक्र पहले सलातीन में हमें देखने को मिलता है। और खुदावंद यीशु मसीह यहां पर जिक्र कर रहे हैं कि तुमने अब तेरी बीवी एजिबल जो कि चर्च के अंदर लीडरशिप चला रही है, जो चर्च के सारे निजाम को लेकर चल रही है और अपने आप को नबिया कहती है, क्योंकि एजिबल को अच्छी तरह पता था कि यहूदी और मसीही लोग नबियों को बड़ी इज्जत और एहतराम देते थे। इसका मतलब ये कि ये अपनी रिस्पेक्ट लेने के लिए इसने अपने साथ ये टाइटल लगा रखा था। इस औरत का एक स्टेटस था, एक रुतबा था जिसकी बुनियाद पर इसका असर ना सिर्फ पासवान कलीसिया पर बल्कि कलीसिया के लोगों पर भी अच्छा खासा था। और ये लोगों को गलत तालीम देती थी और ये अपने आप को नबिया कहती थी। एफेसस की कलीसिया और थियथेरा की कलीसिया के अंदर फर्क ये था कि एफेसस की कलीसिया में भी झूठे उस्ताद थे, उन्होंने झूठे उस्तादों को परखा और झूठा पाया और अपने आप से अलग कर दिया। लेकिन थियथेरा की कलीसिया के साथ सितम ज़रीफ़ी ये थी कि इस चर्च के अंदर झूठी नबिया है, लेकिन इन्होंने उस झूठी नबिया को तर्क नहीं किया बल्कि ये उसकी बर्दाश्त कर रहे हैं और वो इनको गलत तालीम दे रही थी। जिस तरह पुराने अहदनामे की एजिबल ने खुदावंद के लोगों को हरामकारी की तरफ रागब किया, वैसे ही थियथेरा की कलीसिया में एजिबल नामी ये खतून जो कि लीडरशिप संभाले हुई थी ये भी खुदावंद के लोगों को चर्च के लोगों को गलत तालीम की तरफ, हरामकारी की तरफ और दूसरे मुजाहिर की तरफ इंट्रोड्यूस करवाती हुई नजर आती है। चर्च अगरचे उसकी बर्दाश्त कर रहा था लेकिन खुदावंद को यह हरगिज बर्दाश्त नहीं था। जब हम हक्कूक की किताब खोलते तो हक्कूक नबी पहले बाब के अंदर खुदावंद की बात कहते हैं, खुदावंद तेरी आंखें ऐसी पाक है जो बदी को देख नहीं सकती। तो वो चर्च तो अगरचे इस बदी को देख रहा था लेकिन बर्दाश्त किए जा रहा था, लेकिन यह चीज खुदावंद बर्दाश्त नहीं कर सकता था। हम जब 21वीं आयत पढ़ते हैं तब लिखा कि मैंने उसको तौबा करने की मोहलत दी मगर वो अपनी हरामकारी से तौबा नहीं करना चाहती। यहां पर खुदावंद यीशु मसीह अब उसको वार्निंग नहीं दे रहे बल्कि खुदावंद यहां पर उसको रिमाइंड करवा रहे हैं, क्योंकि खुदावंद मेहरबान और रहम करने वाला है। तो अगर चाहे इसी को भी चांस दिया गया, मौका दिया गया कि ये अपनी बुरी रविशों, अपने बुरे कामों और गलत तालीम से फिरे, लेकिन खुदावंद यहां पर उसको एक और मौका नहीं दे रहे बल्कि याद दिला रहे कि तुझे मौका दिया गया था लेकिन तूने उस चांस उस मौका की कदर ना जानी। लेकिन अब और मौका नहीं दिया जाएगा क्योंकि अब जजमेंट के सिवा और कोई चारा बाकी नहीं बचा। लिखा है देख मैं उसको बिस्तर पर डालता हूं और जो उसके साथ जना करते हैं अगर उसके कामों से तौबा ना करें तो उनको बड़ी मुसीबत में फंसाता हूं। तो इस आयत में और
जो है ये हेल्पिंग वर्ब है कंजंक्शन जो दो जुमलों को मिलाने का काम करता है उर्दू ग्रामर के द्वार से हरूफ़े अतफ है और इस बात की तरफ इशारा है कि सिलसिला गुफ्तगू अभी खत्म नहीं हुआ इसलिए 22 और 23 आयत को मिलाकर पढ़ना होगा और उसके फर्जंदों को जान से मारूंगा और सब कलीसियाओं को मालूम होगा कि गुर्दों और दिलों को का जांचने वाला मैं ही हूं और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला दूंगा। तीन ऐसे नुक्ते हैं जो इन दो आयात में काबिले गौर है जिनके ऊपर खुदा की तरफ से जजमेंट आने वाली है। सबसे पहले जजमेंट ऐसे बल की होगी क्योंकि कलीसिया के अंदर बदकारी हरामकारी को फैलाने में सबसे बड़ा किरदार इसी खातून का है, यही उसकी जड़ है, चूंकि यही रूट्स थी यही जड़ है इसलिए सबसे पहले जजमेंट भी इसी की होगी और खुदावंद उसको उसी जगह पे जज कर रहा है, उसकी खुदावंद की अदालत उसी जगह पे हो रही है जिस जगह को लेकर वो बदकारी को फैला रही है, मतलब उसकी बदकारी का बिस्तर, खुदावंद उसको उसकी बदकारी के बिस्तर पे जज कर रहा है, मतलब वो बदकारी का बिस्तर जो जिस्मानी लफ्जों का सबब था अब उसी बिस्तर वही बदकारी का बिस्तर जो है उसकी जिस्मानी तकलीफ का बायस हो जाएगा। बेड ऑफ लस्ट विल टर्न इनटू बेड ऑफ पेन, बेड ऑफ लस्ट विल टर्न इनटू बेड ऑफ ट्रबल। वो बदकारी का बिस्तर जहां से हरामकारी हो रही थी, जहां पर जिस्मानी ख्वाहिशों को पूरा किया जा रहा था, खुदावंद उसके उसी बदकारी के बिस्तर को तकलीफ के और दर्द के बिस्तर में बदल देगा। अगली बात, उन लोगों पर भी खुदावंद की जजमेंट होगी जो एजबल के साथ उसकी हरामकारी में जना में बराबर के शरीक हैं। लेकिन यहां पर फर्क यह है कि एजबल को दूसरा मौका नहीं दिया जा रहा। हमने 20 मिनट में देखा खुदावंद ने याद दिलाया कि इसको मौका दिया गया लेकिन इसने कदर ना जानी और 22वीं आयत में दूसरी कैटेगरी उन लोगों की है जो इजबेल के साथ जना में गुनाह में बराबर के शरीक है लेकिन उन लोगों को वार्निंग दी जा रही है, चांस दिया जा रहा है कि अगर वो लोग तोबा कर लेंगे तो बच जाएंगे लेकिन अगर तोबा नहीं करेंगे तो अपने गुनाह के अंदर वो हलाक हो जाएंगे और उस हलाकत का सामना करेंगे। 23वीं आयत के अंदर उस गुनाह से पैदा होने वाली नस्ल जनरेशन को भी खुदावंद कह रहा है कि मैं हलाक कर दूंगा उस बदी उस बदकारी उस हरामकारी के सबब से जो औलाद पैदा होगी खुदावंद उसको कायम ना रहने देगा बल्कि खुदावंद उसको भी हलाक कर देगा खत्म कर देगा। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे हम दूसरा समय उसके 12 बाप में देखते हैं दाऊद नबी ने जब बैतशबा के साथ जना किया और उसके बाद उसको एहसास हुआ कि उसने गलती की है, उसने खुदावंद से माफी मांग ली, खुदावंद उसको माफ कर दिया लेकिन उस जना के सबब से पैदा होने वाला बच्चा वो हलाक हो गया, वो जान से मारा गया। खुदावंद ने दाऊद की माफी को तो कबूल किया लेकिन दाऊद की उस दुआ को कबूल ना किया जो वो उस बच्चे की जिंदगी के हक में खुदावंद से मांगता रहा। खुदावंद ने अपने बंदा नातन नबी के वसीला से दाऊद तक यह पैगाम पहुंचाया कि तेरी हरामकारी तेरी बदकारी के सबब से चूंकि दुश्मन को यह मौका मिला कि वो मुझ पर कुफर बके इसलिए खुदावंद ने उस बच्चे को हलाक होने दिया। और बिल्कुल ऐसे ही यहां 23वीं आयत के अंदर भी खुदावंद ये कह रहा है कि मैं उनके बच्चों को उनके फर्जंदों को हलाक कर दूंगा। ये वो फर्जंद है जो जना और हरामकारी के सबब से पैदा हो रहे और चूंकि इन लोगों ने अपनी बदी अपनी हरामकारी के सबब से दुश्मन को यह मौका दिया कि वो खुदावंद पर कुफर बके इसलिए खुदावंद इन फर्जंदों को भी हलाक कर देगा। हम जब 24वीं आयत पर पढ़ते हैं तो यहां पर लिखा है मगर तुम जो फिरा के बाकी लोग हो, यहां पर इस लफ्ज से इस जुमले से ये बात वाज़ह हो गई कि थियोथिरा के चर्च के अंदर दो तरह के लोग थे। एक कैटेगरी वो थी जिसका जिक्र हमने 22वीं आयत में पढ़ा जो एजबल के साथ उसकी बदकारी उसकी हरामकारी में शरीक थे। अभी दूसरी कैटेगरी यहां पर 24वीं आयत में जिससे खुदावंद अब मुखातिब हो रहे हैं मगर तुम थियोथिरा के बाकी लोगों से जो उस तालीम को नहीं मानते और उन बातों से जिन्हें लोग शैतान की गहरी बातें कहते हैं ना वाकिफ हो, ये कहता हूं कि तुम पर और बोझ ना डालूंगा। अभी इस आयत पर गौर कीजिए
मतलब थियोथेरा के चर्च के अंदर दो कैटेगरी के लोग थे। एक कैटेगरी वो थी जो इजबेल के साथ उसकी हरामकारी में बराबर के शरीक थे, उनके ऊपर खुदावन की अदालत होगी। लेकिन 24वीं आयत हमें ये बताती है कि उसी चर्च के अंदर एक ग्रुप और भी था जिन्होंने अपने आप को बचाए रखा था और वो उसकी तालीम को नहीं मानते थे, और खुदावंद इनसे मुखातिब है कि मैं तुम पर और बोझ नहीं डालूंगा। ये ऐसे ही जुमले हमें अमाल की किताब में भी देखने को मिलते हैं, जब हम अमाल की किताब और उसका 15वें बाब का मुतालिया करते हैं। क्यों बर्नाबास और पालूस को कलीसिया ने अंताकिया भेजा और वहां की कलीसिया से मुखातिब होते हुए पालूस और बर्नाबास खत में ये लिखते हैं कि पाखरू ने और हमने ये जाना कि तुम पर और बोझ ना डाला जाए। मतलब बोझ ना डालने में पाखरू की रजा थी, पाखरू की मर्जी थी। तो ये बोझ क्या है? ये बोझ शरीयत का बोझ, क्योंकि वो यहूदी जो मसीह यीशु को कबूल कर लेते और मसीह के खानदान में शामिल हो जाते, वो नए आने वाले न्यू कमर्स को, नए मसीहों के ऊपर शरीयत का बोझ रखते थे। वो उनको फोर्स करते थे कि अब वो खतना भी कराएं, सबतों को भी माने और शरीयत की बाकी बातों पर भी अमल करें। लेकिन पाखरू ने इस बात की इजाजत नहीं दी। बिल्कुल वैसे ही खुदावन यीशु मसीह भी वो लोग जिन्होंने अपने आप को इज़ेबेल की गलत तालीम से बचाकर महफूज रखा और उसकी तालीम को मानने से इनकार कर दिया, खुदावन यहां पर 24वीं आयत में उनसे मुखातिब होकर कहते हैं कि मैं तुम पर बोझ ना डालूंगा। बोझ ना डालने का मतलब यह कि हर ईमानदार के अंदर खुदावंद का रूह जुम्बश करता है, और जिसके अंदर खुदावंद का रूह आ जाता है, अरे खुदावंद का रूह आप ही उसकी रहनुमाई करता है कि किस तरह से एक परहेजगार और पाकीज़ा जिंदगी गुजारी जा सकती है। खुदावंद का रूह आप ही उस शख्स की हदायत और रहनुमाई कर देगा। जिस तरह से होली स्पिरिट ने बोझ डालने से मना कर दिया, यहां 24वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह भी उन लोगों पर जो परहेजगार थे और अपने आप को गलत तालीम से बचाए रखते थे, उनके ऊपर भी बोझ डालने से इनकार किया। हम जब 25वें अध्याय पढ़ते हैं, अलबत्ता जो तुम्हारे पास है मेरे आने तक उसको थामे रहो, जो तुम्हारे पास है मेरे आने तक उसको थामे रहो। इनके पास ऐसा क्या था? सही तालीम और इनका ईमान। और खुदावंद उन लोगों को जिन्होंने अपने आप को अलग कर रखा, बचाए रखा था, खुदावंद उनको ये एडवाइस कर रहे कि मेरे आने तक, जब तक मैं फिर लौट नहीं आता, मेरे आने तक तुम अपने ईमान को और इस सही तालीम को थामे रखना। 26वीं आयत में लिखा है, जो गालिब आए और जो मेरे कामों के मुआफिक आखिर तक अमल करे, मैं उसे कौमों पर इख्तियार दूंगा। और 27वीं आयत भी हम इसके साथ ही पढ़ेंगे, यहां लिखा है, और वो लोहे के असा से उन पर हुकूमत करेगा, जिस तरह के कुम्हार के बर्तन चिकना चूर हो जाते हैं, चुनाचा मैंने भी ऐसा इख्तियार अपने बाप से पाया। 26वें अध्याय हम गौर करते हैं, यहां पर लिखा है, जो गालिब आए और जो मेरे कामों के मुआफिक आखिर तक अमल करे, उसे कौमों पर इख्तियार दूंगा। मतलब 26वीं आयत के अंदर वो ईमानदार जो अपने आप को बचाए रखेगा और गालिब आएगा, उसके साथ एक वादा किया गया है। मतलब उसको एक ऐसा स्टेटस, एक ऐसा रुतबा, एक ऐसी पोजीशन दी जाएगी जो और किसी को हासिल नहीं होगी। उसको कौमों पर इख्तियार दिया जाएगा। जब हम पौलुस रसूल का लिखा गया खत जो उसने क्रेतस की कलीसिया को लिखा, उसके 6वें बाब की 2वीं आयत में देखते हुए लिखा होगा, मुकद्दस लोग दुनिया का इंसाफ करेंगे। फिर जब लूका की इंजील उसके 22 बाब में देखे तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तुम तख्त पर बैठकर 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। मतलब गालिब आने वाले शख्स को अथॉरिटी दी जाएगी कि वो इंसाफ करे, वो जजमेंट करे। ये इख्तियार उसको खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से मिलेगा। और दूसरी बात जो 27वीं आयत लिखी है, और वो लोहे के असा से उन पर हुकूमत करेगा, जिस तरह के कुम्हार के बर्तन चिकना चूर हो जाते हैं। जब हम जबूर की किताब और उसके दूसरे जबूर पर गौर करते हैं, तो हकीकतन लोहे के असा से इख्तियार करने का जो हक है वो खुदावंद यीशु मसीह को है, और ये इख्तियार उसको आसमानी बाप की तरफ से मिला।
और यहां पर खुदावंद यीशु मसीह غالب आने वाले को सिर्फ अपनी बादशाहत में वेलकम नहीं कर रहे, सिर्फ उसको कौमों पर इख्तियार नहीं दे रहे, बल्कि उसको यह भी हक दे रहे हैं कि वो भी लोहे के असा से, वो भी लोहे की असर से उनके ऊपर अपने इख्तियार को जाहिर करे। और जिस तरह से कुम्हार बर्तन को चिकना चूर कर देता है, उसको भी ये इख्तियार दिया जाएगा। जिस तरह से खुदावंद यीशु मसीह गालब आए और गालब आने के बाद आसमानी बाप की तरफ से उनको इख्तियार करने का ये हक हासिल हुआ, वैसे ही हर वो ईमानदार जो गालब आएगा खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से, उसको ये इख्तियार हासिल होगा। हम जब 28वीं पढ़ते हैं, वहां लिखा हुआ है, और मैं उसे सुबह का सितारा दूंगा। ये एक और वादा है, इंसाफ करने का हक, इख्तियार और सुबह का सितारा भी उसको दूंगा। पहले जो दो वादे हैं कि वो लोहे के ऐसा से हुकूमत करेगा और कौमों के सल्तनतों के ऊपर इख्तियार उनका इंसाफ करेगा, उनके ऊपर अपना इख्तियार को जाहिर करेगा, ये दो वादे हकीकी है और ये एज इट इज वकू में आएंगे। लेकिन 28वीं आयत के अंदर जब खुदावंद ये कह रहे हैं मैं उसे सुबह का सितारा दूंगा, ये तशबीहाती बात है। जब हम मुकाशवा की किताब का मुताला करते हैं तो मुकाशवा की किताब के अंदर खुदावंद यीशु मसीह को सुबह का रोशन सितारा कहा गया है। तो मतलब जब खुदावंद यीशु मसीह ये कह रहे थे मैं उसको सुबह का सितारा दूंगा, तो खुदावंद यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि वो अपना आप ईमानदारों को देंगे। इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह आप इस जमीन पर अपनी हुकूमत को कायम करने के लिए आए, खुदावंद यीशु मसीह अपना आप ईमानदारों को बतौर अजर बतौर इनाम सौंप देंगे। हम जब पैदाइश की किताब और उसके 15वें बाब में देखें तो इब्राहिम ने खुदावंद से यह सवाल किया, तू मुझे क्या देगा? खुदावंद ने इब्राहिम को कहा मैं तेरा बहुत बड़ा अजर हूं। बिल्कुल वैसे ही खुदावंद यीशु मसीह हर एक ईमानदार का एक बहुत बड़ा अजर है। इट्स अ ग्रेट रिवॉर्ड, इट्स अ वंडरफुल गिफ्ट जो हर एक ईमानदार को मसीह यीशु में हासिल हुआ। अरे जिसको मसीह यीशु जैसा अजर मिल जाए उसको दुनिया की किसी और चीज की जरूरत हाजत बाकी नहीं रह जाती। और खुदावंद यीशु मसीह हर एक गालब आने वाले का अजर है। हम 29वीं आयत जो कि इस खत की आखिरी आयत है उसको पढ़ते हैं, लिखा है जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। आप एक बात पे गौर कीजिएगा, बाकी पहले तीन खतों में एफसस की कलीसिया, स्मरना की कलीसिया और पर्गमन की कलीसिया को जो खत लिखे गए, उन खतों के अंदर ये जुमला जिसके कान हो वो सुने वादे से पहले था। पहले खुदावंद ने यह कहा कि जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, और उसके बाद खुदावंद ने अगली बात की जो गालब आएगा उसको ये इनाम मिलेगा, ये इनाम मिलेगा। लेकिन थियोथिरा की कलीसिया और इसके बाद बाकी कलीसियाओं को भी जो खत लिखे गए, वहां पर गालब आने वालों को इनाम देने की बात पहले की गई और रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है ये बात आखिर में की गई। मतलब इस खत से ऑनवर्ड बाकी खतूत में तरतीब चेंज कर दी गई। शायद इसका यह भी रीजन था कि इज़ेबल तो अपने पैरोकारों के साथ बदी और बदकारी करती रहेगी, मगर वो जिनके कान हों वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, और वो जो खुदावंद में मजबूत है और वो जिन्होंने झूठी और गलत तालीम से अपने आप को बचाए रखा और खुदावंद के नाम और खुदावंद के कलाम पर कायम है, वो ये सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। God bless you all.